क्या नाम है आपका? मेरा नाम मिलेश कुमार माली है। क्या क्या दिक्कत है आपको? मैं जब सुबह उठता था तो मेरी कमर पीछे से एकदम अकड़ जाती थी। अच्छा। एक सांस लो, छोड़ो। चालू कर। दूध छोड़ो, दूध छोड़ो पूरा। उल्टे बैठो। आपका अभी बैक का ट्रीटमेंट हुआ, आपको कितना आराम मिल रहा है अब? लगभग 90% मेरे को बहुत फर्क पड़ा। ठीक है।